दोस्तों आप भी आईएमओ पे ऑडियो कॉल वीडियो कॉल करते हैं और अभी का कुछ आदमी का प्रॉब्लम है। कमेंट भी आया है कि हमारा आवाज़ क्लियर नहीं आ रहा है या उधर से कॉल आ रहा है तो उधर का आवाज़ आपको सुनाई नहीं पड़ रहा है और वीडियो कॉल भी कर रहे हैं तो क्या होता है कि वीडियो भी आपका थोड़ा सा बफरिंग के जैसा आ रहा है, रुक रुक के वीडियो आपका चल रहा है, उसमें आपका मतलब कि क्लियरिटी उसमें नहीं है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे आज की वीडियो में आपको वही बताने वाला हूँ। ये प्रॉब्लम क्यों आता है, इसको कैसे सही करेंगे आज की वीडियो में आपको वही बताऊंगा, लेकिन वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो लास्ट तक आपको वॉच करना है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है, देखिए सबसे पहले देखिए आप लोगों को ये अपना जो नेटवर्क है ना, नेटवर्क को पहले जांच कीजिए। काफी आदमी का देखिए नेटवर्क स्लो रहता है, इसके चलते प्रॉब्लम होता है। और आपको मैं जो सेटिंग बताता हूँ वो सेटिंग आपको करना है। तो सेटिंग आपको क्या करना है, इधर आपको देखिए सेटिंग में आपको चले जाना है। देखिए फोन का सेटिंग में आपको जाना है, फोन के सेटिंग में जाइएगा। उसके बाद से आपको क्या करना है, इधर थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिएगा तो नीचे में आपको देखिए ऐप सेटिंग आपको मिल जाता है। ऐप सेटिंग पे आपको इसे क्लिक करना है। कोई कोई फोन में देखिए ऐप मैनेजर भी वैसे उसमें रहता है, क्योंकि हर एक फोन का सेटिंग अलग अलग है, तो को अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा। हमारा फोन में ऐप सेटिंग है, अगर आपका फोन में ऐप मैनेजर है तो उस हिसाब से आपको क्लिक कर लेना है। तो ऐप सेटिंग में मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद से देखिए आप इधर आपको ऊपर एप्स दिख जाता है, ऊपर में सिस्टम ऐप सेटिंग, उसके नीचे मैनेज ऐप से आपको मैनेज ऐप्स पे ही क्लिक करना है। मैनेज ऐप्स पे इसे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों अभी आपके फोन में जितना भी सारा एप्लीकेशन है ना पूरा इसमें शो करता है। देखिए पूरा एप्लीकेशन आपको इसमें शो करेगा। तो आपको इसमें फाइंड करना है क्या चीज़, आईएमओ फाइंड करना है। इसमें फाइंड कर लेना है। अगर आपको आईएमओ इसमें नहीं मिलता है, ऐसे मिल जाएगा इसमें, लेकिन अगर नहीं मिलता है तो ऊपर में अभी देखिए ये रहा आईएमओ, आईएमओ पर इसे आपको क्लिक करना है। लेकिन अगर इसमें आपको आईएमओ नहीं मिलता है तो देखिए ऊपर में सर्च बार है, इस सर्च एप्स लिखा है, इसमें आपको क्या करना है, टाइप करके इसमें आईएमओ इसमें लिख देना है। लिखेंगे देखिए वैसा ही आ गया, जैसा उसमें आया वैसा इसमें भी आया। तो इसमें आपको क्या करना है, देखिए दोस्तों साउंड से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है तो सबसे पहले देखिए आपको क्या करना है, ऐप परमिशन पे आपको क्लिक करना है। ऐप परमिशन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐप परमिशन पे क्लिक करेंगे उसके बाद से आपको क्या करना है, देखिए इधर माइक्रोफोन आपको दिख जाता है ना दोस्तों, माइक्रोफोन पे आप लोगों को इससे क्लिक कर देना है। देखिए क्लिक करने के बाद से सबसे ऊपर में जैसे मैं रखा हूँ अलाउ ओनली व्हाइल यूजिंग द ऐप, आपको इस पे करके रखना है। अगर आपको इसमें है देखिए डोंट अलाउ पे है तो आपको इसे अलाउ कर देना है। अलाउ हो गया, उसके बाद से थोड़ा सा बैक आ जाना है। बैक आएंगे उसके बाद से देखिए कैमरा है, उस सबसे ऊपर में कैमरा, कैमरा भी अगर वीडियो कॉल करते हैं ना, अगर कैमरा पे देखिए क्लिक करके मैं आपको दिखा देता हूँ। डोंट अलाउ पे है ना तो आपका वीडियो कॉल बात ही नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए आपको इसको भी अलाउ करके रखना है, इस पर अलाउ कर दीजिएगा। इतना काम हो जाने के बाद से आपको सब इसको अलाउ कर ही देना है। जैसे कॉन्टैक्ट हो गया, ये फोन है, फोन पे क्लिक कर दीजिएगा। फोन पे आपको क्या करना है, अलाउ करके ही रखना है। इसको भी अलाउ कर दीजिएगा। डोंट अलाउ पे है तो अलाउ कर देना है, मतलब इसमें आपको पूरा अलाउ करके रखना है। इसमें पूरा अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद से थोड़ा सा आपको बैक आना है। बैक आने के बाद से देखिए दोस्तों आपको सबसे नीचे आपको दिख जाता है, देखिए ये फोर्स स्टॉप है। फोर्स स्टॉप मैं एक बार किया था लेकिन आप लोगों को कर लेना। फोर्स स्टॉप पे ऐसे क्लिक कीजिएगा ना, इसके बाद से ओके कर देना है। उसके बाद से क्लियर डाटा आपको दिख जाता है। देखिए क्लियर डाटा पे ऐसे क्लिक कीजिएगा। क्लियर डाटा पे क्लिक करेंगे, देखिए क्लियर ऑल डाटा, उसके नीचे है क्लियर कैचे, तो क्लियर ऑल डाटा पे आपको नहीं क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपका फिर से आईएमओ को दोबारा लॉग इन करना पड़ेगा, आपको पूरा डेटा डिलीट हो जाएगा। तो आपको क्लियर कैचे पे क्लिक करना है। क्लियर कैचे पे क्लिक करेंगे उसके बाद से ऐसे आपको ओके कर देना है। आपका फोन में जितना भी मतलब कि जो एडवांटेज जो भी फाइल आता है ना, आप डाटा चालू करते हैं तो उसमें कचरा जैसा भर जाता है, तो इससे क्या होता है वो क्लियर हो जाता है, वो रिफ्रेश हो जाता है। इतना सेटिंग आपको कर लाना है। उसके बाद एक बार आपको देखिए रेस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेज, आपको ये भी मैं बता देता हूँ। देखिए इस पर आपको इसे क्लिक करना है। अभी देखिए काफी आदमी का प्रॉब्लम क्या है, 2 सिम 3 सिम आदमी रखते हैं, तो कभी कभी क्या होता है ना, सिम को बार बार वो लोग चेंज करते रहते हैं। अभी मान लीजिए सिम 1 में हमारा डेटा है, सिम 1 को हमने ऑफ कर दिया है तो हमारा आईएमओ क्या करेगा, डेटा लेगा ही नहीं, फिर हमारा आईएमओ चलेगा ही नहीं। काफ़ी आदमी का ऐसा प्रॉब्लम होता है, सिम बार बार चेंज करेंगे तो सिम 1 में डेटा है तो अभी सिम 2 उसमें लगा देंगे, ये सब प्रॉब्लम होता है। तो आपको इधर थोड़ा सा देखना है बैकग्राउंड डाटा उसको दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं, तो आपको इसे क्लिक कर देना है। देखिए सिम 1 में डेटा है तो सिम 1 में कीजिएगा। अगर वाईफाई आप चला रहे हैं तो इसे ऑफ है तो आपका सिम 1 सिम 2 डाटा ऑन है। वाईफाई बैकग्राउंड रेस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेज में वाईफाई अगर ऑफ है तो इसको भी ऑन कर देना है। काफ़ी भाई लोग वाईफाई से भी बात करते हैं, उसके बाद से इसको ओके कर देना है। देखिए ध्यान दीजिएगा रेस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेज, इसमें आपको चेक कर लेना है ये भी। उसके बाद से इतना सेटिंग हो जाता है। उसके बाद से देखिए दोस्तों एक और आपको काम करना है क्या,
अपना नेटवर्क है थोड़ा उसको चेक कीजिए, नेटवर्क आपका मतलब कि स्पीड में है कि नहीं है। काफ़ी आदमी के नेटवर्क बहुत स्लो है, काफ़ी आदमी देखिए वाईफाई यूज करते हैं और वाईफाई पे क्या होता है कि बहुत स्लो हो जाता है। जब काफ़ी आदमी ड्यूटी से एक साथ में आते हैं, पूरा आदमी फ़ोन चलाते हैं ना, उस टाइम में पूरा स्लो हो जाता है। उस टाइम में कितना आदमी का कॉल करते हैं ये प्रॉब्लम आता है, आवाज़ से रिलेटेड, और आपका जो वीडियो कॉल करते हैं उस पर वीडियो भी आपका क्लियरिटी बात नहीं हो पाता है। तो इसको थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा। उसके बाद से आपको क्या करना है, देखिए दोस्तों, इधर थोड़ा सा बैक आपको चले जाना है, बैक आइएगा और उसके बाद से आपको एक बार मैं प्ले स्टोर में लेके चलता हूँ। देखिए प्ले स्टोर में जाइएगा, प्ले स्टोर में आपको IMO इसमें टाइप कर देना है, IMO इसमें टाइप करके IMO को सर्च करना है। देखिए मेरा IMO देखिए अपडेट है, अगर आपका अपडेट मांग रहा है तो आपको अपडेट कर लेना है, क्योंकि काफ़ी भाई लोग ऐसा अपडेट नहीं करते हैं, वैसे ही काफ़ी दिन तक छोड़ देते हैं। अगर अपडेट आप नहीं करेंगे तो एप्लीकेशन आपका जो है IMO वो क्लियर तरीके से, प्रॉपर तरीके से काम नहीं करता है। ये भी, इसके लिए भी आपको ये प्रॉब्लम आता है। तो आपको अपडेट हमेशा करते रहना है। इतना अगर आप सेटिंग कर लेते हो तो आपका प्रॉब्लम पूरा 100% सॉल्व हो जाएगा। और एक और चीज़ देखिए दोस्तों, हो सके तो आपने जो वर्जन इधर डाउनलोड कर रखा है अपने फ़ोन में, जैसे मान लीजिए मैं सादा IMO डाउनलोड करके रखा हूँ, तो हो सके तो अपने जो सामने वाले जो कॉल करते हैं, तो अगर घर पे आप कॉल करते हैं तो हो सके तो वही जो आप डाउनलोड किए है ना, सेम वही उधर भी डाउनलोड कराइए। कभी कभी ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है, कभी आप IMO सादा रखे हैं, उधर IMO HD हो गया, IMO बेटा हो गया, तो थोड़ा सा वर्जन चेंज हो जाता है, तो थोड़ा सा इसमें कुछ कुछ प्रॉब्लम आ जाता है। अगर सेम रखेंगे तो सही रहता है। तो इतना आपको सेटिंग कर लेना है। और आपका नेटवर्क थोड़ा सा देखिए, चेक करना है आपको, नेटवर्क हमारा सही है कि नहीं है। अगर फ़ोन के सेटिंग में भी जाकर के आप चेक कर सकते हैं। ये फ़ोन के सेटिंग में जाइएगा, सेटिंग में जाने के बाद सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क पे आपको जाना है। इस पे जाने के बाद से मान लीजिए जो भी सिम में डेटा है आपका, जैसे हमारा सिम 2 में डेटा है इसे, उसके बाद से आपको इधर से देख लेना है। देखिए प्रेफरेड नेटवर्क टाइप, देखिए हमारा 4G में है। हाँ, आपको इधर से सब चेक कर लेना है कि हमारा नेटवर्क सही है कि नहीं है। जैसे मोबाइल नेटवर्क हो गया, अभी मैं इसको करेंगे तो मेरा डाटा बंद हो जाएगा। इसको सर्चिंग करके एक बार 4G में रजिस्टरिंग कर लेना है। उसके बाद से आपको अपना फ़ोन जो है ना, इतना जो सेटिंग IMO का जो मैं बताया, उसको करने के बाद से एक बार अपने फ़ोन को फ्लाइट मोड में डाल दीजिए, 2 या 3 सेकंड के लिए डालिए। उसके बाद से फ्लाइट मोड को ऑफ कर दीजिए। इससे क्या होता है, आपका जो नेटवर्क जो वीक हो जाता है ना, नेटवर्क को बूस्ट मिल जाता है, आपका नेटवर्क मतलब स्ट्रांग हो जाता है। और उसके बाद से आप कॉल करते हैं तो आपका कॉल पूरा एकदम बढ़िया तरीके से बात होता है, आपका आवाज़ भी सही हो जाएगा, वीडियो कॉल करते हैं वो भी सही हो जाएगा। लेकिन काफ़ी भाई लोगों का ऐसा प्रॉब्लम है, जो नेटवर्क स्लो है, वहाँ नेटवर्क वीक हो गया है, कमज़ोर है, तो वहाँ पर भाई तो प्रॉब्लम आपको आएगा। इसलिए अपना नेटवर्क का भी जांच कीजिए। काफ़ी आदमी के नेटवर्क का भी इशू है, कभी कभी IMO का सर्वर भी डाउन होता है, इसके चलते भी वो क्लियर बात नहीं होता है। लेकिन हमेशा नहीं है। लेकिन काफ़ी भाई लोग देखिए अपना VPN यूज करते हैं, VPN काफ़ी आदमी यूज करके भी बात कर लेते हैं। तो VPN आप यूज कीजिए, मुश्किल नहीं है, लेकिन थोड़ा सा सोच समझ के यूज कीजिए, क्योंकि आपको मालूम है दूसरा कंट्री में VPN अलाउड नहीं है। लेकिन आप कॉल के लिए यूज करते हैं, तो काफ़ी आदमी कॉल करते हैं VPN से, कोई मुश्किल प्रॉब्लम अभी तक नहीं हुआ है। तो आप ओनली कॉलिंग के लिए, वीडियो ऑडियो कॉलिंग के लिए यूज कीजिए, मुश्किल नहीं है। तो इतना कर लीजिए और आपका प्रॉब्लम हमेशा के लिए सही हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे, वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिलती है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मिलता है कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।